आपको नजर आ रहा हो किसी खूबसूरती बजरी वाइट वगैरह भाई रेट ऊपर नहीं जा रहा, गर्मी आ गई है ना। तोते के पूरी फैमिली है इसके अंदर और फैमिली पैक है ये, जैसे होता है ना बड़ा चाय के पत्ती और दूध का पैकेट, ये पूरा फैमिली पैक है जैसे कि आप देख रहे हैं। कॉकटेल है क्या ये? कॉकटेल है ये भाई, कॉकटेल है माशाल्लाह। खूबसूरती देखें इसकी, छोटी देखें आप। हाँ ये देखिए जी नाज़रीन माशाल्लाह, इनकी लड़ाई एक दूसरे को ये जो बर्फ दे रहे। ओह कितने भाई अलग अलग हैं, 2-4 नाम अगर आप बता दें। मुझे तो कुछ नहीं पता है। इंडियन तोता पाकिस्तानी। इंडियन पाकिस्तानी जी, इंडियन। ये देखिए भाई इंडियन पाकिस्तानी, ये इन दोनों की जम गई है। ये मोदी और इमरान खान दोनों साथ बैठे हुए तीनों है। इनका सब कुछ लुट गया है। ये देखें ये बंद हो गए लुट लुटा के। क्या है ये? चकोर है। चकोर है, गोल नहीं है ये। दुनिया गोल है। दुनिया गोल है और ये चकोर है। ये कौन सा तोता है? आम सादा सा है या सादा है? सादा तोता है। और अभी कितने दिन का है ये? क्या उम्र है? 1 महीने का बच्चा। 1 महीने का तोता है भाई। और गंजी है या करी है, क्या मसला है? पैदाशी गंजी। ये दोबारा बोलो। पैदाशी गंजी। पैदाइशी गंजी है। ये आप देखें, मार दे बेटा, चोंच मार दे, कोई मसला ही नहीं है। इस तरह तो अस्सलाम वालेकुम। आज हम आ गए यहाँ पे कोरंगी नंबर 2.5 की बर्ड मार्केट में और यहाँ पे मुख्तलिफ किस्म के परिंदे वगैरह बिकते हैं। चलिए आपको विजिट कराते हैं। इस वीडियो को लाजमी एंड तक ज़रूर देखें, इसमें बहुत सी अहम मालूमात है, नई नई चीज़ें आपको देखने को मिलेगी और लेटेस्ट प्राइस आपको। वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके मुझे बताएं आप और मज़ीद किस तरह की वीडियो देखना चाहते हैं। कैसे जोड़ी है? हाँ जनाब, जोड़ी 450 रुपये। जोड़ी कितने की है ये? पुलिस भाई आ गई हमारी, यही दूसरी जाना है तो 450 रुपए की। 4.5 का है, उससे बड़ा जोड़ा 550 का। अच्छा, नाम क्या है इनके? बजरी वाइट वगैरह सब है, सब जाते हैं। अच्छा, तो इसके अभी रेट ऊपर जाएंगे नीचे आएंगे मजीद? भाई रेट ऊपर नहीं जा रहा, गर्मी आ गई है ना। गर्मी आएगी नीचे आएंगे? हाँ नीचे आएंगे, सर्दी आएगी तो रूस पे जाएंगे। चलें, अच्छी बात है। और सब खैरियत। इसमें क्या है भाई? खजाने? ये देखें भाई, ये माशाल्लाह तोता और उसके बच्चे भी हैं। 3 बच्चे हैं, 3 बड़े प्यारे से बच्चे हैं इसके अंदर। तोते के पूरी फैमिली है इसके अंदर और फैमिली पैक है ये, जैसे होता है ना बड़ा चाय के पत्ती और दूध का पैकेट, ये पूरा फैमिली पैक है जैसे कि आप देख रहे हैं। ये गंडा है। अच्छा भाई, इसके क्या रेट है इस पूरी फैमिली के? 750 रुपए की। अंडे वंडे मतलब पूरी लगी हुई जोड़ी है ये? ये लगी हुई जोड़ी है, इसी के बच्चे हैं। लगी हुई जोड़ी है ये। 700 रुपये और 700 रुपये की मटकी, मतलब पूरा कंप्लीट सेट है ये पूरा। इसके अलावा जो आप दे रहे हैं बजरी वगैरह, वो क्या रेट है? ये 400 रुपये का है। अच्छा, ये देखिए इसमें पट्टे भी हैं और ज़्यादातर पट्टे ही मुझे नजर आ रहे और बच्चे भी हैं इसमें छोटे। ये आपको मैं जूम करके दिखाऊँ। ये इसकी क्या जोड़ी है? ये पट्टे 300 रुपये के और बड़े जो है 400 रुपये के। पट्टे 300 के हैं और बड़े जो हैं वो 400 रुपये के भाई। चलिए जी, बहुत शुक्रिया। आ जाओ सामने आ जाओ। ये भाई भी यहाँ पे ये आए हैं और ये खाली है, इसे पूछ लेते हैं खाली क्यों है भाई? ये भाई मैं लेने आया हूँ अभी फिलहाल। क्या लेने आए? मैं रिटायर का जोड़ा लेने थे ऑस्ट्रेलियन का। क्या रेट चल रहा है आजकल इसके? आज मिल रहे नहीं है खास मार्केट में। अच्छा जी, चले, बहुत शुक्रिया। ये देखें हजरत, ये बड़ी खूबसूरत सी पिद्दी चूड़ी है। मेरा ख्याल पिद्दी चूड़ी जावा, सॉरी जावा इसका नाम है। मैं पिद्दी चूड़ियाँ इसका कह रहा था। और ये जावा है, बहुत ही खूबसूरत। ये देखिए अल्लाह ताला की खूबसूरती और रानाई इसमें नजर आएगी। इसके अलावा ये देखिए ये कितना खूबसूरत है ये माशाल्लाह। ये आप देख सकते हैं। ये कितने की जोड़ी है भाई? डब की 2000 रुपये। ये 2000 रुपये की। इसका नाम क्या है? डफ है? पाख्ता? डब तो पाख्ता नहीं, पाख्ता नहीं होता। अच्छा, मेरा लिए डब है। ये 2000 रुपये की जोड़ी है। और ये वाली जावा 2500 रुपये की जोड़ी। ये 2500 रुपये की जोड़ी है। ये जावा बहुत खूबसूरत और बहुत प्यारे माशाल्लाह। अच्छा, इसकी खुसूसियत मतलब आवाज़ वगैरह ये क्या
जैसे इसकी आवाज़ भी बहुत प्यारी होती है और ये वैसे भी बहुत खूबसूरत है। पिंच से बड़ी होती है, पिंच से बड़ी होती है। अच्छा, बहुत शुक्रिया आपका। ये देखिए जी, ये सीटियाँ बजा रहे हैं तोता बना हुआ है जोड़ी है या सिंगल है? जोड़ी है। अच्छा, इसका कंठा अलग और उसका जैसे कलर अलग है। वो इंडियन है, इंडियन तोता पाकिस्तानी। इंडियन पाकिस्तानी जी, ये इंडियन है। ये देखिए भाई, इंडियन पाकिस्तानी, ये इन दोनों की जम गई है। ये मोदी और इमरान खान दोनों साथ बैठे हुए जोड़ी है, अच्छे बच्चे होंगे हैं। और ये तब्दीली लेके आ गए, एक ही पिंजरे में दोनों है। एक ही पिंजरे में। अच्छा, ये बता पाकिस्तानी कौन सा है इसमें? पाकिस्तानी नर है मादा है? मादा तो नहीं है। नर है। चले जी, इज्जत रख ली फिर तो। ये कितने की जोड़ी है? बताओ जोड़ी, बताओ कितने की है बड़े साहब? जोड़ी बता दो, वहीं से कितने की है ये? 30,000 की। अच्छा, इसकी खुसूसियत क्या है? मतलब बोलने वाला है या क्या, किस तरीके से? बोलता ही है, बोलना दोनों बोलने वाले क्या क्या बोलते हैं ये? बताओ, इंटरव्यू हो रहा तुम बताओ ना थोड़ा सा, क्या बोल? बोलो ना, आप कुछ बोलो। बोले मिट्टी बेटे। हाँ भाई, तोते मियाँ बोले, तुम्हारे कहने से बोल देगा, इस पर बोल रहा हूँ मैं। पहला उनसे बोलेंगे। हाँ, चले जी। और ये आज का रेट है, क्या रेट है भाई? जोड़ा 400 का खरीदारी कर रहे हैं जाल वाले। अच्छा, खरीदारी कर रहे हैं जाल वालों से, और जोड़ा 400 का ले रहे हैं। और पट्टे 300 के ले रहे हैं भाई ये। अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप? खैरियत से हैं भाई? क्या सेल कर रहे हैं आप ये खूबसूरत से? करीब नर है, 2 फल के कॉकटेल है क्या? जी, कॉकटेल है। ये भाई कॉकटेल है, माशाल्लाह। खूबसूरती देखें इसकी, छोटी देखें आप। ये छोटी वाले तोते कहलाते हैं, दुमदार तोते भी कहलाते हैं देसी लैंग्वेज में। और कॉकटेल है, ये जोड़ी है। ये किस तरीके? तीनों बेच रहे हो 3,000 रुपए के। ये तीनों भाई दे रहे हैं, पिंजरे समेत पूरा सेट है। पिंजरे नहीं, अच्छा, ये ज्यादा हो गई है। पिंजरा नहीं है इसमें, ये पूरे तीन दे रहे हैं 2,000 रुपए, 3,000 रुपए में। यानी कि 2,000 रुपए की जोड़ी लगा रहे हैं। 2,000 रुपए की। 1,000 रुपए पर मंडी में कोई भी नहीं देगा इस तरह। लमसम आप दे रहे हैं। और मेरा चले, दुआ हुए जल्दी से ये बिक जाए आपकी अच्छी कीमत में। बहुत शुक्रिया। अच्छा भाई, ये लुटीनो है। इनका सब कुछ लुट गया है। ये देखें, ये बंद हो गए लुटा के। और ये जोड़ी है क्या? अल्लाह को मालूम। अच्छा जी, ये जोड़ी है कितने की दे रहे हैं भाई लुटीनो की? 1600 की जोड़ी है ये लुटीनो की। बहुत ही खूबसूरत है माशाल्लाह। ये तीनों फिशर है, कौन से हैं भाई ये? भाई बीच वाला फिशर रहेगा और ये लपट का जोड़ा है। अच्छा, ये कितने की जोड़ी है? 2200 रुपये मांग रहा हूँ। तीनों के? नहीं, एक जोड़े के 2200। एक जोड़े के 2200 रुपये। माशाल्लाह बहुत खूबसूरत हैं। आप देख रहे होंगे, ये आपको नज़र आ रहा होगी इसकी खूबसूरती। आप पकड़ लो मतलब। अस्सलाम वालेकुम। सलाम। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? ठीक ठाक, मजे में हो? अच्छा, ये बताएं, ये चकोर है क्या है? ये चकोर है। चकोर है, गोल नहीं है ये? दुनिया गोल है। दुनिया गोल है और ये चकोर है। ये चकोर है। अच्छा जी, माशाल्लाह बड़ा खूबसूरत से हैं। अच्छा, इसकी उम्र कितनी है और क्या रेट है? उम्र जो है कम से कम 6 से 7 महीना है। 6 से 7 महीने इसकी उम्र। अच्छा जी, और क्या रेट है? ये जो ना मैं अपने घर में अंडे बच्चे करवाता हूँ इसकी। अच्छा, आपने ब्रीडिंग करवाई है इसकी? सही है। क्या रेट आप मांग रहे हैं इसके? इसकी जो ना 8,000 रुपये का जोड़ा।
सही। ये भाई ये चकोर की जोड़ी है और 8,000 रुपए का ये जोड़ा है। ये सेटअप आप देख रहे होंगे। ये जो ना घर में पालने के लिए सही है, असरात वगैरह के लिए। असरात से मुराद? असरात से मकसद जैसे घर में कोई खतरनाक तावीज हो, जब तोड़ना हो तो या तो ये मर जाएगा या तो उसको खत्म कर देगा। ये कंफर्म है ये बात? यार कंफर्म। अब तो तुम लोग पता नहीं कम मानता हूँ या नहीं मानता, हमारी किन तो ये है। अच्छा कि जादू टोना असरात जो घर पे हैं तो ये खत्म कर देगा, या तो असरात खत्म हो जाएंगे या फिर ये खुद खत्म हो जाएगा? या तो ये खुद खत्म हो जाएगा। अल्लाह अकबर भाई। बहरहाल ये जो है मुख्तलिफ किस्म की चीज़ें यहाँ पे मिल रही हैं। क्या रेट है दूसरे के? 300 का लगाओ। 6,000 रुपये। तो छोड़ो इसका बताओ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप दोस्त? खैरियत से? ये माशाल्लाह इतना प्यारा से है भाई। ये देखें, ये देखें, ये मैं इसको पकड़ कर ना पीछे से नहीं गिरिया। ये देखें जी, ये कौन सा तोता है? आम सादा सा है या सादा है? सादा तोता है। और अभी कितने दिन का है ये? क्या उम्र है? 1 महीने का बच्चा। 1 महीने का तोता है भाई। और ये जोड़ी है या बहन भाई, मतलब जो भी कह सकते हैं। 2 पीस है इनके पास। तो कितने के हैं ये? जोड़ी 15,000। जोड़ी 15,000 की है ये। तो ये बोलना सीख जाते हैं? आपके ऊपर सिखाओगे तो सीखेंगे। बच्चे हैं अभी तो ये। अच्छा, बच्चे भी। तो आपके पास और भी हैं? और भी मतलब इसकी ब्रीडिंग करते हैं आप घर पे? अच्छा, बहुत ही खूबसूरत है ये, देखिए जी। और आप इनको जो है वो बच्चों की तरह रखते हैं लोग और इनको पालते हैं, बोलना सिखाते हैं। तो इसका रेट ही 15,000 ही है या और भी कुछ कम हो सकता है? 6,000 रुपये का फाइनल हो जाएगा। 6,000 रुपये का एक पीस जो है भाई ये फाइनल हो जाएगा। चलें जी, बहुत शुक्रिया। क्या रेट है भाई इसके बकरी के? 500 रुपये जोड़ा दे। 500 रुपये पट्टे हैं या जोड़ी लगी? तैयार है जोड़े, तैयार है। ये भाई लगी हुई जोड़ी है, ये तैयार है। 500 रुपये की जोड़ी दे रहे हैं ये भाई साहब। ये माशाल्लाह ये संडे बाजार कोरंगी ढाई का है, बर्ड मार्केट। ये भाई ने एक दाना दिया है 20। ये कितने का लिया आपने? ये 250 रुपये का दिया है बेटा मैंने। 250 रुपये का भाई ने एक पीस दिया। ये नीचे अंडर साइज का है। थोड़ी सी जगह देना भाई, थोड़ी सी जगह दिएगा। ये देखिए जी हजरत, ये माशाल्लाह बड़ा खूबसूरत मुर्गा है। इन भाई से मालूमात लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं भाई? बड़ा प्यारा सा खूबसूरत मुर्गा है और बड़ी शान से रखा हुआ आपने। दुम भी इसकी माशाल्लाह ये देखिए कहाँ तक जा रही है। इसका कद और गर्दन देखें, इसका ये गुरूर से सर ऊंचा किया हुआ इसने और चाल ढाल ही अलग है इसकी। इसका कोई नाम वाम भी है? मियाँ वाली कहलाता भाई है। मियाँ वाली का है मुर्गा। तो ये इसकी नस्ल कौन सी और कितने का दे रहे हैं आप? ये 2500 का मांग रहे हैं भाई। 2,500 रुपये ये मांग रहे हैं। और कौन मियाँ वाली का असील वसील जैसे होता है ना, क्या असील है ये? मियाँ वाली का ये मियाँ वाली का असील है भाई ये मियाँ वाली का असील है। और उम्र कितनी है इसकी? हमारा 2.5 साल। 1.5 साल का है ये। 1.5 साल का है ये 2.5 साल वाले भाई आपको दिखाता हूँ। ये 2.5 साल के हैं। ये बता रहे हैं अपनी उम्र 4 के, मैं 2.5 साल। चलें, और इसके साथ आपको ये जो है देसी मुर्गियों के बच्चे हैं। जगह थोड़ी। ये देखिए जी, ये गंजी मुर्गी आपने कभी नहीं देखी होगी। ये देखिए, ये एक्चुअली देसी है। ये गंजी है या करी है? क्या मसला है? पैदाशी गंजी। ये दोबारा बोलो। पैदाशी गंजी। पैदाइशी गंजी है। भाई आपने पैदाइशी गंजी की जो मुहावरा सुना होगा, आज आप जो ये पैदाइशी गंजी मुर्गी भी देख लें। बेटा कितने की है ये मुर्गी की? ये 300 की। 300 की देसी मुर्गी है ये। अच्छा जी। और ये कितने कितने है बेटा? बटेर का जोड़ा है 150। बटेर है, ये कॉइल है। कॉइल अंडे बच्चे कर रहे हैं। हाँ, कॉइल जो आप खाते हैं इसको आजकल होटलों पे भी दस्तियाब है लाइव, जो आप देख सकते हैं बटेर वगैरह।
और इसमें चूजे भी हैं। अच्छा बटेर जो है ये वाइट भी हैं, ये चिट्टे वाले भी हैं, ब्राउन भी है, मुख्तलिफ खूबसूरत कलर है। कितने का जोड़ा? 150 का जोड़ा है भाई ये। इसके अलावा ये कुछ देसी मुर्गियाँ हमें नजर आ रही हैं, इन भाई से पूछ लेंगे। भाई ये बताएं इनके बारे में थोड़ा सा। ये पट्टियाँ हैं, इनको अंडे के टाइम 2 महीने लगेंगे। देसी पट्टियाँ अंडे भी करेंगे, बच्चे भी करते हैं। अच्छा अंडे बच्चे भी करती हैं ये, अभी जवान है यानी कि शादी नहीं हुई है इनकी, बच्चे हैं ये, शादी भी कर सकता है, मुर्गा है, अभी रिश्ता दरकार है इनका। कितने की जोड़ी है ये? 800 रुपये। 800 का दाना है, 2 दाना, यानी कि 400 रुपये का पीस है भाई ये। 800 रुपये की जोड़ी है, बहुत ही खूबसूरत है माशाल्लाह। अबे सफर बनाने देते। ये देखें भाई, ये भाई ने ऊपर उठा लें, ये आप देखें, मार दे बेटा, चोंच मार दे, कोई मसला ही नहीं है इसका। तो ये ब्लड प्रूफ है ये जी। यहाँ पे ये भी बर्ड्स ही हैं, ये मुर्गों की मार्केट है, देसी मुर्गे और मुर्गियाँ और चूजे वगैरह दस्तियाब हैं यहाँ पे। कैसे दिए भाई भैया, कैसे दिए ये देसी मुर्गे? लगा देंगे आपको। ये वाला 350 का लगा। 350 का दाने के हिसाब से। और ये 80 मुर्गा लड़ाने वाला, लड़ाई वड़ाई करेगा? हाँ। हाँ छोड़ो, हाँ ये देखिए जी नाज़रीन माशाल्लाह, इनकी लड़ाई एक दूसरे को ये जो बर्फ दे रहे। ओह ये तो कैमरे पे ही आ गया हमारे उछल के एक दफा। और ये देखें जी, ये बिल्कुल तैयार हैं। ये इंडिया और भारत पाकिस्तान की फौजें जो हैं, ये तो सारे ही लड़ने और काटने वाले मुर्गे हैं इनके पास। ये इन्होंने पूरी फौज तैयार की हुई है, किसी भी इमरजेंसी की सूरत में ये छोड़ सकते हैं। यहाँ पे हमें जो ये कुछ कबूतर नजर आ रहे हैं, इनसे मालूमात करते हैं थोड़ी सी। अस्सलाम वालेकुम, ये कौन से कबूतर हैं भाई? अलग अलग हैं, 2-4 नाम अगर आप बता दें। मुझे तो खुद ही नहीं पता है, मुझे तो खुद ही नहीं पता, मैं आपको कैसे? वैसे ही कबूतर है, बस ये पता। कितने की जोड़ी है? अलग अलग है, कोई 250 का है, कोई 300 का है। अच्छा जी, 250 रुपये से स्टार्ट है इनकी जोड़ी, 250-300 रुपये मुख्तलिफ रेट की जोड़ी है, खूबसूरत वाले हैं अलग अलग। अच्छा एक लगा कबूतर कहलाता है, वो जो होता है लगा, वो जो होता है वो नहीं है मेरे पास। हाँ ये छोटे हैं बोलने वाले। ये भाई ये 500 रुपये की जोड़ी है। एक्सप्लोर कराची, एक्सप्लोर EXPLORE। ये है जी वो, ये कोयल है, कोयल है ना ये जी, ये वो कोयल से तेरी बोली। और अभी ये खामोश है इस वक्त, गर्मी लग रही है इनको शायद। ये कितने की जोड़ी है भाई? कितने? 150 रुपये की। ये 150 रुपये की जोड़ी है। और ये मेरे ख्याल है चूड़ियाँ हैं, ये आम चूड़ियाँ हैं जो उड़ती हैं, ये दूसरी है, दूसरी चूड़ियाँ। ये कितने की जोड़ी है? कितने की जोड़ी है? 100 रुपये की जोड़ी है भाई, ये 100 रुपये। और ये जो है ये 150 रुपये। और वो क्या है? वो जो है वो मैना है, वो कितने की जोड़ी है? 250 रुपये की भाई, ये मैना की जोड़ी है सामने जो आपको ये नजर आ रही है। ये देखिए अच्छा, अभी हमें यहाँ पे एक भाई नजर आए, ये बाइक पे एक पूरा पिंजरा लाए और वो बड़े खूबसूरत इनके पास मुर्गे हैं।
बड़े ही सफाई सुथराई के साथ इन्होंने रखा हुआ है। वाइट कलर का पिंजरा है और ये चीने से थोड़ी सी मालूमात लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप दोस्त, खैरियत से हैं? अच्छा, ये मुर्गे मुझे कुछ नजर आ रहे हैं, ये जोड़ी है सारे मुर्गे हैं, किस तरीके से आप बताएं जरा? चारों एक ही ब्रीड के नर हैं, ये जावा असील है। अच्छा, जावा असील है भाई जी जी। और क्या रेट है उसकी? खिलाई पिलाई क्या है, उम्र क्या है, किस तरह पाला आपने, ये जरा बताएं मुझे। भाई ये तकरीबन 11 महीने के हैं और खाने में तो सब कुछ ही खाते हैं और ये मेरे घर की ब्रीड है। अच्छा जी, ये घर की ब्रीड है आपकी, 11 महीने के। और इसके रेट क्या हैं? इसके 2500 रुपये पर पीस मांग रहा हूँ। ये भाई 2500 रुपये पर पीस है, 2500 रुपये का एक पीस है। और अगर 4 की बात करें तो 10,000 रुपये का ये सेट है पूरा। 4 हो जाएंगे कम, इसमें गुंजाइश हो जाएगी देखने वालों के लिए। तो कोरंगी की मार्केट है बड़े अच्छी, यहाँ पे जो है मुख्तलिफ नस्ल के जानवर और हैं हर लिहाज से, परिंदे वगैरह, मुर्गे वर्गे और परिंदे, तोते, हर नस्ल के। ये भाई यहाँ पे एक सौदा हो रहा है, इनसे हम देखते हैं थोड़ा सा। कर लो भाई, सौदा बना लो भाई से, अच्छा सही कर लेंगे ये। कौन से कबूतर हैं भाई आपके पास? काबली हैं ये? यहाँ सारे गोला वाले, ये गोला कबूतर हैं? नहीं, गोला ढूंढने वाले। अच्छा अच्छा, गोला ढूंढने वाले हैं। क्या वजह है, गोला और काबली में फर्क क्या है और क्यों ये ढूंढ रहे हैं? उड़ान ज्यादा होती है। अच्छा, गोले की उड़ान ज्यादा है और तेज भागते हैं। गोला की कम होती है, इनकी सबसे ज्यादा होती इनकी ज्यादा होती है, तो क्यों नहीं ले रही है ज्यादा की वजह से? है। गोला से कबूतर ज्यादा उतरते हैं, ये आसमान पे निकलते हैं डायरेक्ट। अच्छा अच्छा, तो अभी ये बैठे हुए क्यों है? क्या पर बांधे हुए? पर काटे हुए आपने? नहीं, बांधे हुए। बांधे हुए पैर वगैरह? अगर वो पर काट दूंगा रेट गिर जाएंगे, फायदा नहीं है। इसके साथ ही आपसे जो है वो हम इजाज़त चाहते हैं और मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसे लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाजमी, और वीडियो को शेयर करें और दोस्तों से भी शेयर करवाएं ताकि मैं मज़ीद अच्छी वीडियोस आपके लिए लाता रहूं।